Very humble good morning to the representatives of Creative and Intellectual Fraternity. This is Dr. Suresh Jangir, Assistant Professor, Department of Painting, Faculty of Visual Art. Feels blessed and honored to see you all here. Following the custom of VHU, we will start our event with VHU full beat. So, वाणी बने जिन्हें पढ़ के ब्रह्म ज्ञान
पक्षियों की राजधानी BHU Kulgeet not only represent BHU but Kashi, the holy city itself. So BHU is known as the capital of knowledge, which provides the holistic development and nurturing the budding talent since its inception. Here I would like to invite Professor S. Pranam Singh, head of the department, for his welcome speech. Professor Pranam Singh is an eminent artist and academician. He is also convener of this webinar. So I humbly request Professor S. Pranam Singh to deliver his welcome. Thank you all and namaskar. Department of Banking welcome you all. The participants who are joining this one-day webinar on revisiting the traditional calligraphy in Rajasthan, which is conducting under the project of Institution of Eminence, which aim is to upgrade the existing education system to a global standard. Since last year, we have seen that because of this COVID crisis, we are facing many challenges. Just like this webinar is also one of them. Otherwise, we have to be organized, conducted it at a physical level. But because of the situation, we are imposed to conduct it
in online seminar. So and everywhere we can be seen that everything is on online mode. Just like in the art field also, like online art exhibition, online art workshop, online art seminar, yeah, so on. Just, things are just going on, and we are to be say, adopted this changes, these challenges. So I think so it is only means that we can be say reach to the masses, our say knowledge to be shared and interact with the people who are say involved with our professions. So I hope that all the participants are well prepared to present their papers, and I especially welcome to all the key speakers out of this city, and they are also going to input some say, values some and about the topic which is new to us, and they should will throw some a light on the topic, as well as all the research scholars who are going to present their papers are also well prepared. So I would like to wish all of the participants for best wishes, and make this webinar meaningful, valuable, and memorable, and a successful webinar. Thank you all, and I wish you all best wishes. Thank you. बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक्स फॉर योर वार्म वेलकम सर. हाल ही की इस अप्रत्याशित परिस्थिति से हम सभी ने बहुत कुछ सीखा है और एक नए रूप में एक दूसरे को देख रहे हैं. इसी पुनरावलोकन की अवधारणा को ध्यान में रखते हुए इस वेबिनार की संकल्पना की गई है. सकारात्मकता और जीवन स्पंदन का महत्व तलाशते हुए संवाद की आवश्यकता अनुभव की गई है, जो हमारी दृष्टि को एक नया अर्थ प्रदान करे. As noted art historian Edith Thomery said, great art serves not as a means of self-expression, but of communication. संवाद की इसी कड़ी को जोड़ने वाली योजक कला है सुलेखन या कैलीग्राफी. इसी सुलेखन कला के विविध पक्षों पर संवाद करना इस वेबिनार का उद्देश्य है, और सर्वप्रथम तो सृजनशील और बुद्धिजीवियों के मध्य संवाद की पुनर्स्थापना तथा विचारों का आदान प्रदान पुनः आरंभ हो सके, इसी आशा के साथ में इस वेबिनार की संकल्पना की गई है. भले ही वह मशीनी माध्यम से ही हो, संवाद होने आवश्यक, परंतु यह सच्चाई है कि यह मशीनी जीवन शैली हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग बन गई है. अतः हमें इसके भीतर छिपे मानव संवेदना के स्पंदन को तलाशना है, छपे हुए अक्षरों में भावनाओं को पहचानना है. कार्य सरल तो नहीं है, परंतु असंभव भी नहीं है. कवि दुष्यंत ने कहा है, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं होता, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो. इसी जज्बे के साथ गुणीजनों मार्गदर्शकों के आशीर्वाद की भी महती आवश्यकता होती है. अतः इस वेबिनार के संरक्षक स्वरूप आदरणीय प्रोफेसर हीरालाल प्रजापति सर को उनके अध्यक्षीय उद्बोधन एवं आशीर्वचन आमंत्रित करना चाहूंगा. प्रोफेसर हीरालाल एक प्रसिद्ध कलाकार होने के साथ साथ सुलेखन कला के मर्मज्ञ एवं उद्भट विद्वान भी हैं. आमंत्रित है संकाय प्रमुख प्रोफेसर हीरालाल प्रजापति सर. धन्यवाद सुरेश जी. मैं आपको विशेष रूप से दिल से बधाई देता हूँ कि इस आपदा काल में आपने महत्वपूर्ण जिम्मा उठाया है, जिससे आपका और इस विश्वविद्यालय का मान बढ़ेगा और एक नई दिशा में आप कार्य करने के लिए और भी उद्यत होंगे, ये हमारी शुभकामना है. मैं फैकल्टी और डिपार्टमेंट और अपने विद्यार्थी और अतिथि जो प्रवक्ता हैं, जो इस विषय पे अपना मत रखेंगे, हम समझते हैं कि हमारे रिसर्च स्कॉलर समेत जितने विद्यार्थी इस वेबिनार से जुड़े हुए हैं, उनको वर्तमान में तो फायदा मिलेगा ही, अगर उनको भविष्य में अगर इस दिशा में काम करना होगा
तो भी वो हमारे एक्सपर्ट से और इस संस्था से जो भी मदद हो सकता है वो ले सकते हैं। मैं इंद्रजीत भट्टाचार्य जी, वीरेंद्र मंटू जी जो ट्रेडिशनल कलाकार है राजस्थान से, शांति स्वरूप सिन्हा जी विभागाध्यक्ष प्रोफेसर प्रणाम सिंह जी, और दूसरे वक्ता जो हमारे इस वेबिनार से जुड़ रहे हैं, हम समझते हैं डॉक्टर मनोहर विठल देसाई जी, राधा सिन्हा जी मुंबई से, निरुपमा सिंह जी जयपुर से, और दूसरे और वक्ता इस एक्सपर्ट पैनल से जुड़े हुए हैं, तो हम आप सबका हृदय से बधाई देते हैं। कैलीग्राफी के बारे में हम इतना ही कहेंगे कि यह एक स्वांत अनुभूति की चीज है। लिखना तो हम करते हैं, लेखन करते हैं, लेकिन जो सुलेखन की परिकल्पना है वो हमारे लिए एक रोमांचक करने वाली स्थिति होती है। हम आपसे कुछ निवेदन करना चाहेंगे। वस्तुतः ये जो हमारी लिपियां हैं सांकेतिक है, पूर्ण रूप से सांकेतिक है, जिनको हमने शब्दों का रूप दे दिया और उसमें ध्वनि का सम्मिश्रण कर दिया। वस्तुतः लिपि बोली जाने वाली एक भाषा अथवा उनके मूल शब्दों का सांकेतिक एवं चित्रित स्वरूप है। आज लिपि एवं अन्य संकेताक्षर को जिस रूप में ग्राह करते हैं उसे विकसित होने अथवा समझने योग्य स्थापित होने में हजारों वर्ष का समय लगा है, और इसको ग्राह्य करने में न जाने कितनी पीढ़ियां गुजर गईं, और इन्हीं पीढ़ियों का के सोच का सार्थक परिणाम है रेखा, जो मानव निर्मित संभवतः एक ऐसी खोज है या कह सकते हैं ऐसा यंत्र है जिसकी शक्ति से मानव ने अपने अस्तित्व को ही बदल दिया, जिसकी परिणति आज हम इस रूप में देख सकते हैं। बिंदु रेखा का सूक्ष्मतम स्वरूप है जिसके संयोग से रेखाओं, आकारों, विभिन्न आकृतियों को निरूपित किया जा सकता है। रेखाएं कुछ भी अभिव्यक्त करने की क्षमता रखती हैं। इन रेखाओं के माध्यम से मानव अपनी संवेदनाओं को मूर्त रूप दे सकता है, जिसके द्वारा वह उड़ने की कल्पना अथवा मन के संवेग को आगामी पीढ़ी तक उसी रूप में व्यक्त कर सकता है जैसा कि हमारे आदि पूर्वजों ने कभी सोचा होगा। पत्थरों, कंदराओं और में अपनी भावनाओं को सहेजने का जब हमारे पास पेपर जैसा सुलभ माध्यम नहीं था, उसमें अपनी अभिव्यक्ति को पत्थरों को पत्थर से ही घिस कर, रगड़ कर, काट कर, जिस भी तरीके से होता था, उससे अपने आप को, अपने अनुभवों को, चाहे चित्र रूप में हो, चाहे धीरे धीरे आगे चल के उसको सिंबॉलिक रूप में हो, और आगे चल के अक्षरों के रूप में प्रतिपादित किया। व्यक्ति के लिए, मानव जीवन के लिए प्रकृति एवं पर्यावरण सदा कुछ नया आभास, कुछ नया सदैव करने को प्रेरित करता है, या ये हम कह सकते हैं कि प्रकृति से बड़ा कोई शिक्षक नहीं है और न कभी होगा, तो ये अतिशयोक्ति नहीं है। इसी प्रकृति और पर्यावरण ने मानव को कुछ नया करने को सदैव प्रेरित किया है, जिससे मानव ने नित्य नई नई मंजिलें प्राप्त की, जिसका सुखद परिणाम आज स्पष्टतः परिलक्षित है। सूर्य चंद्रमा का रोज उदय होना, मौसम परिवर्तन, सुरक्षित एवं समृद्ध जीवन की तलाश, भयानक जानवरों से रक्षा, भूख की पूर्ति के लिए जानवरों का शिकार, अन्न उत्पादन, अकाल मृत्यु का भय, और न जाने कैसे कितने ऐसे अनेक कारण और चिंताएं रही होंगी जो गुफा और कंदराओं में चित्रित अभिलेखों द्वारा बखूबी अनुभव किया जा सकता है। ये जो हमारे पूर्वकालिक पूर्वजों द्वारा
आगामी पीढ़ी को सुरक्षित और उन्नत एवं व्याधि रहित जीवन यापन करने के लिए अपने अनुभवों को व्यक्त करने का कोई स्थायी संसाधन नहीं था। फिर भी गुफा कंदराओं, पथरीली जमीनों और धारदार वस्तुओं से रेखाओं द्वारा प्रथम व्यक्ति के प्रमाण स्वरूप लिपि के प्रथम चरण को सांकेतिक रूप से पूर्णतः सौंदर्य बोध से जो परे था हम उसको देखते हैं। लेकिन आज जिस तरीके से हमारे पास लिपियां हैं, जिस तरीके से उपभोक्तावाद है, जिस तरीके से लिपियों को एक फैशन के रूप में अपनाए जाने की परंपरा चल रही है, तो ये हम देखते हैं कि जो वास्तव में सिंबॉलिक थे उनको किस तरीके से ध्वनि रूप में ट्रांसफर किया गया और फिर उसको एक आकार दिया गया जो एक सर्वग्राह्य के रूप में हम आप उससे परिचित हैं। अगर हम ये कहें कि लिपियां हमारी विकास एवं परंपरा मानवतावादी प्रवृत्तियों से प्रेरित रही तो यह अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि लिपियां ज्ञान को हमारे सामने धीरे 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 जो है उसको परिशुद्ध रूप हमें प्रस्तुत करती रही हैं और हमें कुछ नया करने का प्रयास कर रही। कैलीग्राफी हमारा एक ऐसा विषय है जो निरंतर उसमें सौंदर्य बोध का प्रवाह करती है और ये चीजें हमेशा आगे हमें प्रेरित करती रहेंगी, क्योंकि जिस तरीके से मेरा मानना है कि फैशन बदलता है उस तरीके से लिपियों का भी चलन बढ़ा है, जिस तरीके से उत्पाद बढ़े हैं, जिस तरीके से कंपटीशन बढ़ा है, पाश्चात्य जो संस्कृतियां हैं उसका प्रभाव निश्चित रूप से हम देख पाते हैं, लेकिन उसको हम किस तरीके से अपने माध्यम में रूपांतरित कर पाएंगे इसको हमें हमेशा सोचना पड़ेगा, जो हमारी भारतीय परंपराओं और के अनुरूप हो और आज के आधुनिक बाजार के अनुरूप सिर्फ हो, सिर्फ लिखना या मनोभावों को व्यक्त करना सुंदर अक्षरों से अब लिपियों का ये काम नहीं, को ज्यादा से ज्यादा व्यवहारिक बनाने की जरूरत है, क्योंकि आने वाले जैसे हम इंग्लिश के फॉन्ट्स देखे, अंग्रेजी के फॉन्ट्स देखे, उनकी न जाने अनगिनत कड़ियां उपलब्ध हैं और उसमें ज्यादा रिसर्च हुए हैं, लेकिन जो कैलीग्राफी जो हम खास करके जो पुरानी पुस्तकों में और आज के नए परिदृश्य में देखें तो ज्यादा से ज्यादा जो प्रयोग हो रहा है और जगहों में, लेकिन मेरा ये मानना है कि इसको तो हम समझते हैं कि हम हमारे जो टूल्स हैं, जो लिखने के जो टूल्स हैं, यंत्र हैं, वो उसमें बहुत कुछ एक रूपता या समानता है जिसको हमें समझने की जरूरत होती है। अगर हमने हिंदी को लिख लिया तो हमें उड़िया और तमिल लिखने में हमें लगता है बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, सुरेश नायर जी हैं इस सभा में तो वो भी महसूस करेंगे कि अगर हमने हिंदी को लिखा है या हमने उड़िया को लिखा, तमिल को लिखा, तो उसी टूल से हम हिंदी को भी बहुत सुंदर अक्षरों में लिख सकते हैं। और हम अपने विद्यार्थियों से ये कहना चाहेंगे कि लिखने की जो कैलीग्राफी की जो प्रैक्टिस है उसको एक भाषा में या एक लिपि में उसको लिखें और फिर उसको धीरे धीरे दूसरे जो लिपियां हैं उसमें ट्रांसफर करें तो उनको बहुत आसानी होगी। हमें ये सोचना होगा कि आने वाले समय में उसका डिजिटलीकरण कैसे होगा और किस तरीके से उसको ज्यादा से ज्यादा लोग यूज कर पाए, ज्यादा से ज्यादा लोग प्रयोग कर पाए, ये एक महत्वपूर्ण चैलेंज होगा, क्योंकि यह एक बहुत ही कह लीजिए कि नीरस सब्जेक्ट है और इसमें हमें रस का समावेश करना है, तो रस का जब समावेश करना है तो व्यक्ति को
कला के प्रति समर्पित होना पड़ेगा। जिस तरीके से चित्र बनाते हैं, जिस तरीके से ड्राइंग बनाते हैं, उस तरह से आज लिपियों का जो डिजाइन है, अलंकरण है, वो उस दिशा में काम करने के लिए लोग आगे आ रहे हैं। हम समझते हैं कि ये कैलीग्राफी जो राजस्थान के परिप्रेक्ष्य में किया गया है, राजस्थान के जो ट्रेडिशनल आर्ट और कैलीग्राफी है उसके ऊपर, तो एक हमें भूत में जाकर, पीछे समय से पीछे जाकर के उस पैटर्न को समझने का एक प्रयास हम करेंगे, और उसमें हमारे विद्यार्थियों को जो आज जो परिवर्तित हो रहा है, आज जो हमारे समय की जो डिमांड है, उनको हम किस तरीके से आगे और संप्रेषित करें आने वाले समय में, उनको समझने में ये सेमिनार वेबिनार बहुत मदद करेंगे। हम थोड़ी सी और बात कहेंगे कि सहस्त्रों वर्षों के अथक प्रयास से मानव ने लिपि के माध्यम से अपनी सुसुप्त भावनाओं को जागृत किए रखा है, जिससे उसकी भावी पीढ़ी उन समस्याओं की पुनरावृत्ति न करे और उसका भविष्य प्रशस्त रहे। डार्विन के अनुसार, उनके मतानुसार, वैसे ही व्यक्ति तेजी से विकास करते हैं और दीर्घकाल तक जीवन को प्राप्त करते हैं जो जितना संघर्ष करता है उतना ही पाता है। मतलब हमें संघर्षशील होना पड़ेगा और अपने आप को बलवान और बलिष्ठ कर बनाना पड़ेगा, चाहे मानसिक रूप से हो, शारीरिक रूप से हो, या फिर बौद्धिक रूप से हो। तो इसका हमें मूल मंत्र अपने पास रखना होगा। संकेतों के माध्यम से अपनी भावनाओं को, रूप और वाणों को ऐसे आकारों में बांधने और का कार्य किया जाए जो लोगों को एक नया दिशा मिले। इस संदर्भ में एक और बात कहेंगे कि हम भारतीयता की बात करते हैं, लेकिन इतना हम जरूर कहेंगे कि जब विदेशों आक्रमण हुआ, हम 300-400 साल मुगलों के बाद, अंग्रेजों की गुलामी के बाद 300-400 साल एक ऐसी स्थितियां रही जिसमें हम अपने आप को कुछ सोच पाने में, कुछ नया कर पाने में सक्षम नहीं थे। हमें दूसरों की जरूरतों के लिए जितना था वो काम करना पड़ता था। लेकिन इस उसमें जेम्स प्रिंसेप का एक प्रयास है, जिन्होंने हमारे पूर्व लिपियों को ना केवल पढ़ने का काम किया, बताने का कार्य किया, जिससे हम अपने पुराने गौरव को समझ पाए और आने वाले समय में जो हमारे वैदिक युग तक हमारी सांस्कृतिक सभ्यता की गाथा कहती है, बौद्ध, जन, थाई, जैन धर्म का अभ्युदय और शिक्षा का विस्तार जिस तरीके से हुआ, हम उसमें अपने आप को काफी आगे होते हुए भी हम धीरे धीरे पिछड़ते चले गए थे। लेकिन अब हम ये कह सकते हैं कि आजादी के बाद जिस तरीके से नए नए इंस्टीट्यूशंस, नए नए विश्वविद्यालय, NIT जैसी संस्थाएं हमारे पास है, सीट जैसी और संस्थाएं हैं, तो वहां पे उस तरीके के जो तकनीकी जो विकास है, वहां से भी हमारे विद्यार्थियों को मदद मिल रहा है। हम आशा करते हैं कि जिस तरीके से द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारतीय स्वतंत्रता की लड़ाई और औद्योगिक क्रांति के बाद जो स्वच्छंदता का दौर आया और हर क्षेत्र में परंपरा और रूढ़ियों को तोड़ने का प्रयास किया, मन की भावनाओं को अनियंत्रित होने की स्थिति में प्रत्येक व्यक्ति उपभोक्तावाद के दौर में जो शामिल होता चला गया, देश की सीमाएं टूटती चली गई, संपूर्ण सूचना क्रांति से संपूर्ण विश्व एक मुट्ठी में आ गया, मानवीय व्यवहारों, रहन सहन में बदलावों के साथ हमारे लिपियों पर भी इसका प्रभाव हम देखते हैं, और इन प्रभावों से हमारी लिपियां आज फ्यूजन के दौर में शामिल है, जिसमें हमें ये सोचना होगा कि
हम अपनी जो भारतीय लिपियां हैं उसको जब हम डिजाइन करते हैं, कैलीग्राफी करते हैं, तो उसे हम किस तरीके से, भारतीयता नष्ट ना हो, लिपि का सौंदर्य नष्ट ना हो, उसमें किसी तरीके का भद्दापन ना आए, इन चीजों को ख्याल करके उसको बहुत ही सिंप्लीफाइड ढंग से प्रस्तुत करने का प्रयास करना चाहिए। ब्राह्मी लिपि के गर्भ से निकली देवनागरी आज जन सामान्य की लिपि के रूप में स्थापित है। देश के कई देश विदेश के कई राष्ट्रों में अपनाई जाने वाली भाषा, किंतु वैश्विक प्रभावों से शास्त्रीय रूपों को प्रभावित किया। बदलाव एक प्रकृति का शाश्वत नियम है, उसी प्रकार मानवों द्वारा उसमें नित्य नए बदलाव को देखना पसंद करते हैं। इसलिए हमें इसका प्रयास हमेशा करते रहना चाहिए। हम आशा करते हैं कि आज का ये सेमिनार जो नए दिशाओं में, जो नए आयाम खोल के रखे हैं, उसमें कला के लिए भी, सुलेखन के लिए भी और संप्रेषण के लिए भी, जो हमारी जरूरतें हैं उसको हम कर पाने में सक्षम होंगे और हमारे विद्यार्थी सक्षम होंगे। हमारे साथ जो एक्सपर्ट पैनल जो जुड़ा हुआ है, उनके सुझावों से इस सेमिनार को बहुत बल मिलेगा और हमारे विद्यार्थियों को और प्रतिभागियों को बहुत मदद मिलेगी। और हम समझते हैं कि सुरेश जहांगीर जी, हमारी बेटी और हमारे वेबिनार से जुड़े सभी लोग निश्चित रूप से उससे लाभान्वित होंगे। और ये सेमिनार हम समझते हैं कि सुरेश जी के द्वारा ऑनलाइन भी होगा और ऑनलाइन भी आगे जितने लोग उससे जुड़कर बाद में भी देख पाएंगे उनको भी मदद मिलेगा। हमें बहुत बहुत बधाई देते हैं हम, और आप सबको हमारी हार्दिक शुभकामना है कि आप इस सेमिनार को बहुत अच्छे से करें और जो डिजाइन के जो परिदृश्य है, परिप्रेक्ष्य है, उसके ऊपर भी बात करें, उसको किस तरीके से हमारे विद्यार्थी सिंप्लीफाई करें और किस तरीके से उसमें डिजाइन मीन्स सौंदर्य का उत्तर है और उसको भविष्य में किस तरीके से हम रिप्रोड्यूस कर पाए फॉन्ट के रूप में, लेटर के रूप फॉन्ट के रूप में, ताकि उसका कमर्शियल यूज भी हो, कमर्शियल प्रयोग भी हो। इससे हमारे प्रतिभागियों को मदद मिलेगा। हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं, बहुत बहुत बधाई है आप सभी को और हमारे अतिथियों को विशेष। और ये हम आशा करते हैं कि अगर सुरेश जी यहाँ पे होते, सेमिनार करते, तो सबको चाय पानी भी पिलाते और फैकल्टी उसके लिए बहुत ही आभारी भी रहता आपके आने के लिए, आगमन पे। लेकिन ऐसी बात नहीं हो पा रही है, आप दूर रह कर भी आपने इस सेमिनार के लिए समय निकाला। हम सुरेश जी की तरफ से, अपनी फैकल्टी की तरफ से, पेंटिंग डिपार्टमेंट की तरफ से, फैकल्टी ऑफ विजुअल आर्ट्स की तरफ से, बहुत बहुत आप लोगों को हार्दिक धन्यवाद देते हैं कि आप अपने अमूल्य समय में से हमारे प्रतिभागियों के लिए और इस प्रोग्राम के लिए समय निकाला। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।